दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पे स्वागत है। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। आज एक पिकनिक स्पॉट पे आए हुए हैं, ये एक जिसका नाम है सन घाघरा। ये एक वाटरफॉल ही है। चलिए आगे जाके एक्सप्लोर करते हैं कैसा क्या है। देखिए कितने सारे बंदर आ गए यहाँ, देखिए कितने सारे बंदर। बहुत सारे फूड स्टॉल्स है, यहाँ आप आके फ्रूट्स वगैरह भी लेके अंदर जा सकते हैं। अभी सन घाघरा वाटरफॉल के लिए अंदर जाते हैं, देखते हैं। यहाँ सन घाघरा में आपको बोटिंग की सुविधा है, देखिए। और ये देखिए महादेव जी। देखिए दोस्तों, ये रास्ता जाता है वाटरफॉल के लिए। वाटरफॉल थोड़ा आगे है यहाँ से। बाएं तरफ देखिए कितना अच्छा पार्क मेंटेन किया गया है। अगर आप यहाँ बच्चों के साथ भी आते हैं, उन लोग के लिए खेलने के लिए बहुत अच्छा जगह है ये। डियर बना हुआ है, देखिए डियर बना हुआ है यहाँ। मंकीज वगैरह, पिकॉक सब बना हुआ है। चलिए दोस्तों, अभी ऊपर चलते हैं जहाँ वाटरफॉल है। ये वाला रास्ता जाता है वाटरफॉल के लिए। देखिए कैसा सुंदर नज़ारा है, वाव। इधर से हम आ रहे हैं, ये देखिए शिव जी वहाँ है। और इधर से हम ऊपर जा रहे हैं वाटरफॉल के लिए। आप इधर से भी जा सकते हो। वो छोटा सा लेक जो बना हुआ है, ये मैनमेड है जो लेक बना हुआ है। इधर से एक राउंड लगा सकते हो आप लेक का। उधर बैठने के लिए भी जगह है, आके सुंदरता का मज़ा ले सकते हैं आप यहाँ का। वाह, बहुत सुंदर है दोस्तों। ये सीढ़ियाँ थोड़ा बहुत चढ़ना पड़ेगा, ऐसा कोई दिक्कत की बात नहीं है, आराम से चढ़ सकते हो ऊपर। और आगे जाके आपको दिखाते हैं वाटरफॉल और सुंदरता का मजा लीजिए। दोस्तों, ऊपर पहुंचते ही आपको एक बहुत अच्छा चीज़ नज़र आएगा। चलिए आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इधर, वाव, डायनासोर। बच्चों को ये जगह बहुत पसंद आने वाला है दोस्तों। आप आ सकते हो अपने फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ आ सकते हो इधर घूमने। बहुत अच्छा जगह है, आपको सामने की तरफ से दिखाता हूँ। लोग इधर से आए और यहाँ पहुँचते ही और एक सुंदर लॉन मिल जाएगा दोस्तों। अभी चलते हैं वाटरफॉल की तरफ। वाटरफॉल हमारा इस तरफ रहेगा, देखिए इधर लिखा भी गया हुआ है। और दोस्तों, ये रिवील करने जा रहे हैं वाटरफॉल।
देखिए दोस्तों, मैं पूरा सांघागरा वाटरफॉल जो है उसके सामने ही खड़ा हूँ। बहुत ज़ोर से पानी ऊपर आ रहा है। देखिए ये पानी यहाँ से आता है, कितना तेजी से पानी नीचे जा रहा है। देखिए दोस्तों, उस तरफ गए थे हम वाटरफॉल की तरफ। अभी ये जो जा रहा है रास्ता, देखते हैं जहाँ से पानी नीचे गिर रहा है वहाँ से देखते हैं कैसे क्या नज़ारा है। ऊपर से देखते हैं। अरे ये बंद है। चलिए कूद के निकल जाते हैं। तो आपको दिखाने के लिए ये थोड़ा बहुत कर लेते हैं। इधर से जाना पड़ता है जहाँ से पानी ऊपर से नीचे गिर रहा है ना। चलिए आगे जाके दिखाता हूँ आपको। ये जो पानी आ रहा है, पानी वो बड़घाघरा से आता है। ये वाला, ये जो पानी आ रहा है, अगर बड़घाघरा वाला ब्लॉग देखे नहीं होंगे आप तो जाके देख लीजिए, ब्लॉग नंबर 2 में है। और अभी यहाँ का नज़ारा देखिए, ये थोड़ा बहुत एक ब्रिज के जैसे बना दिए हैं उस तरफ जाने के लिए। हालांकि उस तरफ ऐसा कुछ है नहीं। और देखिए इधर से पानी नीचे जा रहा है। बहुत कुछ ऐसा किया हुआ है जैसे कोई आके एंटरटेन हो सके, मस्ती कर सके। बच्चों के लिए अट्रैक्टिव पॉइंट से टाइगर, डायनासोर, बेयर बना हुआ है, डियर बना हुआ है। आप आके आराम से घूम के जा सकते हो। दोस्तों, मैंने कोशिश की है आपको सांघागरा वाटरफॉल बहुत अच्छे से दिखाने के लिए। आप ये जगह को कंसिडर कर सकते हो पिकनिक वगैरह ऐसे घूमने के लिए, फैमिली फ्रेंड्स के साथ आके। केओंझर एक ऐसा जगह है, बहुत सारे वाटरफॉल्स है यहाँ। आप केओंझर, अगर आप उड़ीसा के बाहर से आते हो तो 1 दिन 2 दिन का प्रोग्राम कर सकते हो केओंझर के लिए, जो कि बहुत सारे टूरिस्ट प्लेसेस है। वाटरफॉल्स बहुत सारे हैं और टेम्पल्स बहुत अच्छे अच्छे यहाँ हैं। 1-2 दिन का प्लान करेंगे तो चारों तरफ घूम सकते हैं आप। अगर आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगता है प्लीज़ कमेंट करके बताइए कैसा क्या लगा ब्लॉग, कैसे कहाँ से इम्प्रूवमेंट कर सकता हूँ। मिलते हैं अगले ब्लॉग पे। थैंक यू, नमस्ते। गाड़ी के ऊपर बंदर लोग कैसे बैठे हैं देखिए आने के टाइम में। यहाँ आपको बहुत सारे बंदर मिल जाएंगे, उसके बेबी भी है साथ में।